يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. محترم الحاضرين الكرام وخواتين الإسلام، الله سبحانه وتعالى کا فضل اور اس کا احسان ہے کہ آج ہم نے 12ویں تراویح مکمل کی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تو ہماری اس تراویح کی نماز کو شرف قبولیت عطا فرما اور اس نماز کو ہم سب کے لیے ذخیر آخرت بنا، آمین. آج کی تراویح کی نماز میں 22ویں پارے کا نصف اول آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا، جو کہ سورہ احزاب کی آخری آیات اور اس کے بعد سورہ سبا کی ابتدائی آیات پر مشتمل ہے. آج تراویح کی نماز میں جہاں سے تلاوت کی ابتدا کی گئی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان آیات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کا تذکرہ کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے یہ خصوصیت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 سے زیادہ شادیاں کرنے کی اجازت دی گئی. اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں اور اس کی بہت سارے مصلحتیں ہیں جس پر پہلے بھی گفتگو ہو چکی ہیں، اور اگر ضرورت پڑی تو انشاءاللہ آئندہ کبھی تفصیل سے اس پر گفتگو ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان بیویوں کو ایک ساتھ رکھا کرتے تھے، 9 بیویاں بیک وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود رہی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا خرچہ پورا کرتے تھے، ان کی حاجتیں پوری کرتے تھے. لیکن آپ سب کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے ابتدائی ایام میں جس فائنینشیل کنڈیشن سے گزر رہے تھے، وہ فائنینشیل کنڈیشن یا معاشی حالت اس بات کی متحمل نہیں تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے گھر میں ان کی خواہش کے مطابق چیزیں رکھیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام ازواج مطہرات کو اتنا دیا کرتے تھے جتنے میں گزارا ہو جائے. اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود اتنا مال نہیں تھا. ایک دوسری وجہ یہ بھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کو زہد پر تربیت کرنا چاہتے تھے. زیادہ مال دینا، زیادہ دولت ان کے پاس جمع کر دینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف فکر نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کر سکتے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مال جمع کرنے کے لیے نہیں آئے، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کی رہنمائی کے لیے اور لوگوں کی ہدایت کے لیے آئے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کا خرچہ اٹھاتے تھے. کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا تھا کہ آپ کے گھر میں، بلکہ 9 گھروں میں سے کسی بھی گھر میں کھانے پینے کی کوئی بھی چیز موجود نہیں رہا کرتی تھی. گاہے براہے مہمان آپ کے پاس آیا کرتے تھے. ایسے بھی حالات آئے کہ کبھی کوئی مہمان آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام گھروں میں پیغام بھیجوایا کہ اگر کسی بھی گھر میں کچھ بھی کھانے پینے کا ہو تو ہمارے مہمانوں کے لیے حاضر کیا جائے. لیکن کئی بار ایسا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 گھروں میں سے کسی ایک گھر میں بھی کھانے پینے کی کوئی بھی چیز موجود نہیں تھی، بلکہ اکثر و بیشتر ان کا گزارا پانی اور کھجور پر ہوا کرتا تھا. عائشہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں، کبھی کبھار ایسا بھی ہوا کہ 2-2 مہینے گزر گئے اور ہمارے گھر میں اسودان کے علاوہ کوئی چیز موجود نہیں تھی. اسودان سے مراد پانی اور کھجور، اس کے علاوہ کوئی بھی چیز موجود نہیں. ہمارے گھر میں چولہا بھی نہیں جلا، آگ بھی نہیں جلائی. کیوں آگ جلائی جائے گی؟ آگ جلائی جاتی ہے چاول پکانے کے لیے، روٹی پکانے کے لیے، سالن پکانے کے لیے. تو جب وہ اشیاء ہی موجود رہی ہے تو آگ جلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تربیت کیا کرتے تھے. لیکن ازواج مطہرات رضی اللہ عنہ جو ہماری مائیں، وہ صحابیات بھی ہیں اور بہت جلیل القدر صحابیات ہیں، لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ وہ کیا تھی؟ انسان بھی. انہوں نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خرچے کا مطالبہ کیا کہ ہمیں آپ جتنا دے رہے ہیں وہ ہمارے لیے بس نہیں ہو رہا ہے، وہ ہمارے لیے کافی نہیں ہو رہا ہے، آپ ہمارے خرچ کو بڑھائیے، ہمارے گھر میں مہینے کا راشن دیجیے یا سال بھر کا راشن رکھیے، اتنا راشن رکھیے کہ ہم اطمینان کے ساتھ کھا بھی سکیں. اور یہ جو مطالبہ ہوا، یہ اگر کسی گھر میں کسی بیوی کی جانب سے ہوتا تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں تھی اور ایسا ہوتا رہتا تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگنور کرتے تھے. لیکن یہ مطالبہ جو تھا بڑا شدید مطالبہ تھا، کیونکہ تمام ازواج مطہرات اکٹھی ہو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، میٹنگ کر کے اجتماعیت کے ساتھ آئے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں ہیں اور تمام ازواج مطہرات بیٹھی ہوئی،
और हर एक का क्या मुतालबा है कि हमारे खर्चे को बढ़ाया जाए, हमें आप जितना खर्चा दे रहे हैं वो काफी नहीं हो रहा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान खामोशी के साथ बैठे, कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, एक लफ्ज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बोल रहे। और आपको एक हाथ में कुछ लकड़ी थी, उस लकड़ी से आप अपने जमीर के जो हिस्से को कुरद रहे हैं और अज़वाजे मुतहरात बोल रही हैं। इधर खबर पहुंची कि अज़वाजे मुतहरात इकट्ठी है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर है। उस वक्त हिजाब का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, यानी पर्दा करने का कि औरतें एक दूसरे से पर्दा करें, उस वक्त यह हुक्म नाजिल नहीं हुआ था। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आए और आकर के उन्होंने इजाजत तलब की घर में अंदर आने की, उनको इजाजत दी। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आए और आकर के बैठ गए। अब वो भी खामोश और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खामोश, उनको भी समझ में नहीं आ रहा क्या बोलना चाहिए क्या करना चाहिए। मुतालबा भी उनका सही है कि उनको भी खर्च चाहिए, उन्हीं भी आए, उनका हक है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुछ नहीं बोला। इधर थोड़ी देर के बाद उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु आए। जब उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु आए, उन्होंने इजाजत तलब की, आपको भी इजाजत दी और आप भी इजाजत लेकर के अंदर आकर के बैठे। जब आकर के अंदर बैठे तो देखे कि माहौल में बड़ा सन्नाटा है, खामोशी, कोई भी कुछ भी नहीं बोल रहा है और जो अज़वाजे मुतहरात अब तक बोल रही थी वो भी खामोश हुई। किसकी वजह से? उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के आने की वजह से। बड़े बारोक शख्सियत थी उनकी, बहुत हैबत और बहुत जलाल वाली शख्सियत, अज़वाजे मुतहरात में से किसी ने कुछ भी नहीं बोला। उन्होंने कहा अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से, मैं इस सन्नाटे को खत्म करना चाहता और मैं कुछ बोलना चाहता हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंसे। देखिए सहाबा किराम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उदास होना, आपका गमगीन होना भी पसंद नहीं आता था। आप चाहते थे सहाबा किराम की कोशिश ही होती थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश रहें। चुनांचे उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, मैं कुछ बोलूँ, मैं थोड़ा हंसाऊँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा ठीक है आप बोलिए। तो उन्होंने अपना वाकया जिक्र किया, यानी कुछ भी बस ऐसे ही वाकया जिक्र किया, लेकिन वो वाकया उस माहौल के साथ मैच कर गया। वो वाकया क्या था? उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश कि आपने ज़ैद की बेटी को देखा होता। ज़ैद की बेटी से मुराद अपनी बीवी को मुराद दे रहे थे। काश कि आपने ज़ैद की बेटी को देखा होता, मुझसे अभी अभी वो खर्चे का मुतालबा कर रही थी, मैंने उसका गर्दन पकड़ करके दबा दी, आपने देखा होगा कि उसकी हालत कैसी। जैसे उन्होंने ये कहा सारे मजमे में हंसी फैल गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्कुरा उठे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा हंसे कि कहा जाता है कि हत्ता बदत नवाजिज़ हूँ, कि आपके नवाजिज़ भी जाहिर हो गए, यानी जो सामने के दुनिया थे पूरे खुल गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलखिला करके हंसे। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यहाँ भी वही मामला चल रहा है, आपने अपने घर में ऐसा किया, यहाँ भी वही मामला चल रहा है, लोग किस लिए बैठी हुई है, लोग इसीलिए बैठे हुए खर्च का मुतालबा कर। इतना सुंदर था कि उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु गुस्सा हो, और उनकी बेटी थी हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज में से थी, और उठे और हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा को उल्टा सीधा कहना शुरू किया कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करती हो, इसलिए मैंने तुम्हें भेजा है, वो चीज़ मांग रही हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं, कहाँ से ला करके तुम्हें दें। बहुत गुस्सा किया। और इधर अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हुए और उन्होंने आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पर अपनी बेटी पर गुस्सा करना शुरू कर दिया। चुनांचे ये मामला खत्म हुआ, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज से नाराज थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक महीने तक के लिए अपनी तमाम अज़वाजे मुतहरात को छोड़ दिया, किसी के पास नहीं, एक महीने तक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रूम बनाया था, शायद आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर के ऊपर था या किसी और ज़ौजा के, कि वहां पर आप कभी कभार प्राइवेसी के लिए, यानी जब आपको तन्हाई चाहिए होती थी तो वहां पर आप चले जाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे एक महीने तक वहीं पर क़याम किया। आप वहां से उतरते थे, नमाज पढ़ाते थे, लोगों के साथ और मामला करते थे, लेकिन किसी भी बीवी के घर में नहीं जाते। एक महीने तक आपने कसम खाया कि मैं किसी भी बीवी के पास नहीं जाऊंगा। इसी को फिक्ह की इस्तिलाह में ईला कहा जाता है। ईला, ईला का माना होता है कसम खाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाया और कि अपनी बीवियों से दूर रहेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं इस मसले का हुक्म आपके सामने जिक्र कर देता हूँ कि ईला का मसला क्या है। अगर कोई शख्स अपनी बीवी से किसी भी बात पर कसम खा लेता है कि मैं अपनी बीवी के पास, मैं अपनी बीवी के करीब नहीं जाऊंगा, तो इस चीज को ईला कहा जाता है। अब क्या होगा अगर कोई शख्स कसम खा लेता है फिर उसके बाद अपनी बीवी के पास जाना चाहता है तो वो क्या करेगा? तो अगर उसने किसी शरीयी उज़्र के बिना पर ऐसा कसम खाया है तो उसे चाहिए कि वो अपनी कसम को पूरी करे। एक महीना दो महीना कसम खा लिया कि मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा तो ठीक है, उसके करीब नहीं जाना, इसको ईला करें। लेकिन ये जो मुद्दत है ये मुद्दत चार महीने से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए।
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया للذين يولون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاقوا فإن الله غفور رحيم. سورة البقرة کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو لوگ اپنی بیویوں سے عیدہ کرتے ہیں یعنی قسم کھا لیتے ہیں کہ ان کے قریب نہیں جائیں گے ان کو چار مہینے تک انتظار کریں تربص أربعة أشهر فإن فاقوا اگر وہ اس مدت کو پورا کرتے ہیں فإن الله غفور رحيم تو اللہ رب العالمین بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم لیکن اگر وہ طلاق کا ارادہ رکھ رہے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ سننے والا ہے اور جاننے والا. معنی کیا ہے اس کا؟ معنی اس کا یہ ہے کہ آپ چار مہینے سے زیادہ کا عیدہ نہیں کر سکتے. آپ چار مہینے تک عیدہ کریں, چار مہینے کے بعد آپ کو رجوع کرنا ہی کرنا ہے, قریب جانا ہی جانا ہے. اگر چار مہینے کے بعد بھی کوئی شخص اپنی بیوی کے قریب نہیں جا رہا ہے تو پھر یہاں پر قاضی کی مداخلت ہوگی اور قاضی اس شوہر کو سامنے بیٹھائے گا اور بیٹھا کر کے کہے گا کہ آپ نے چار مہینے تک کا عیدہ کیا جو شرعی طور پر آپ کو اجازت حاصل تھی, اب آپ کیا کریں گے؟ اب آپ یہ بتائیے کہ ان بیویوں کو رکھنا چاہتے ہیں یا نہیں رکھنا چاہتے. کوئی ایک بیوی ہو, کئی بیویاں ہو, آپ رکھنا چاہتے ہیں یا طلاق دینا, اب آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا. رکھنا چاہتے ہیں تو ساتھ میں رہیے, چار مہینے کی مدت ہو گئی ختم, اب آپ دور نہیں رہ سکتے. لیکن اگر چھوڑنا چاہتے ہیں تو پھر آپ طلاق دے کر کے ان کو یہاں سے الگ کریے, ان کو اختیار دیے رہے. اب اس چیز کو دیکھیے آپ ہمارے معاشرے کے, دیکھو ہمارے معاشرے میں کیا ہے, لڑائیاں ہو جاتی ہیں گھروں کے اندر, بیوی جا کر کے اپنے گھر میں بیٹھ جاتی ہے, سسرال میں بیٹھ جاتی ہے. اب سسرال میں بیٹھے ہوئے بہت ساری لڑکیوں کے یہاں سال سال بھر کی مدت گزر جاتی, دو دو سال کی مدت گزر جاتی, کچھ بھی نہیں ہوتا, نہ ادھر سے کوئی بات نہ ادھر سے کوئی بات. یہ شریعت کے احکام سے جہالت کی دلیل. شریعت کا حکم ہمیں معلوم ہونا چاہیے, لیکن کچھ لوگ کیا ہے, شریعت کا حکم معلوم رہتا بھی ہے تب بھی توجہ نہیں دیتے, جانے تو کیا ہوتا. یہ چیز بہت غلط چیز ہے. اللہ رب العالمین نے جو حدود بنائے ہیں, جو حدود بنائے ہیں, جو قوانین بنائے ہیں, ان کی ہمیں حفاظت کرنی. بہرحال یہ عیدہ تھا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مہینے کا عیدہ کیا اور ایک مہینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدہ توڑا اور آپ کمرے سے اترے اور بیویوں کے پاس گئے. لیکن اللہ رب العالمین نے ان آیات کو نازل فرمایا جو آج تراویح میں ابتدا میں پہلی رکعت میں آپ کے سامنے پڑھی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو آیات نازل فرمائے وہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا ایھا النبی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قل لازواجی, اب آپ جا رہے ہیں پہلی ملاقات ہو رہی ہے ایک مہینے کی مدت کے بعد, اپنی بیویوں سے جا کر کے کہہ دیجئے ان کنتم لتریدن الحیاۃ الدنیا وزینتها, دیکھو اگر تم میرے پاس دنیا کے لیے آئی ہو, دنیا کی زندگی چاہتی ہو, دنیا کی سے وزینہ چاہتی ہو کہ تمہارے پاس مال ہو, تمہارے پاس زیورات ہوں, تمہارے پاس پراپرٹی ہو, جائیداد ہو, تب تم اس وجہ سے میرے پاس آئی ہو, اس وجہ سے تم نے مجھ سے شادی کیا ہے, جتنا میرے پاس ہے, جتنی میری استطاعت ہے, میں اپنی استطاعت پر دنیا کا ساز و سامان تمہیں دے دوں گا, پیسے مانگتی ہوں پیسے دے دوں گا, درہم و دینار کا مطالبہ ہے وہ بھی دے دوں گا, اگر میرے پاس کوئی زمین جانا ہے وہ بھی دے دوں گا, میں اپنی استطاعت پر تمہیں دنیا کی زندگی میں بہت ساری چیزیں دوں گا, لیکن وہ مسرحکن صباحا جمیلا, وہ چیزیں دے کر کے میں تمہاری چھٹی کر دوں گا, پھر تو میرے پاس نہیں رہ سکتی, کیونکہ ایسی عورتیں میرے پاس نہیں رہ سکتی جن کو دنیا کی خواہش ہے. اگر دنیا چاہتی ہو تو ٹھیک ہے, آپ بول دو کہ مجھے دنیا چاہیے تو میں دنیا میں سے جو بھی چیزیں میری استطاعت میں دے دوں گا, لیکن اس کے باوجود میں تو اس کے بعد میں تمہیں طلاق دے دوں گا, وہ سر ایک کون رسوا ہے جب, اور طلاق بھی کوئی لڑائی سے نہیں دوں گا, آرام سے, کوئی ٹینشن نہیں, کوئی پھٹے بازی یہاں پر نہیں ہوگی, بس آرام سے میں آپ کو طلاق دے دوں گا کہ آپ بھائی اپنے گھر جاؤ, میں آرام سے خوشی کے ساتھ میں اپنے گھر پہ رہ رہا ہوں. لیکن وَإِن كُنتُمْ لَتُرِيدُنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, یہ پہلا آپشن, دوسرا آپشن, وَإِن كُنتُمْ لَتُرِيدُنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اگر تم اللہ اور اس کے رسول کو چاہتی ہو, تم میری زوجیت پہ اس لیے آئی ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں, میرے قریب رہ کر کے تم اپنی آخرت بنانا چاہتی ہو, تم تقویٰ حاصل کرنا چاہتی ہو, تم احکام پر عمل کرنا چاہتی ہو, تُرِيدُنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اللہ کو راضی کرنا چاہتی ہو, رسول کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہو, فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا, تو دنیا میں اگرچہ ہو سکتا ہے تمہیں نہ ملے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آخرت میں اچھے کام کرنے والی عورتوں کے لیے بڑا اجر تیار کر رکھا ہے. تو دنیا میں اگرچہ تمہیں نہیں ملے گا, یا اگرچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس میں تھوڑا بہت دے کر کے تمہیں رکھے, لیکن آخرت میں اللہ رب العالمین بھرپور اجر تمہیں دے گا. جب یہ دو آیتیں نازل ہوئیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کو لے کر کے گئے اور سب سے پہلے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, اور یہ بھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل میں سے اور آپ کے خصوصیات میں سے خصوصیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نو بیویوں میں سے سب سے پہلے کس کا انتخاب کیا؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ.
सबसे पहले उनके पास गए, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास गए और जाकर के उन्होंने ये दोनों आयतें सुनाई और उन्होंने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयतों के सुनाने से पहले कहा कि देखो मैं एक चीज का तुम्हें इख्तियार देना चाहता हूँ, एक चीज का तुम्हें मैं फुल मुकम्मल इख्तियार देना चाहता हूँ और तुम्हें मुकम्मल इख्तियार है कि तुम उसमें से जो चीज भी मुंतखब करना चाहो मुंतखब कर सको। और देखो मैं जब ऑप्शन तुम्हारे पास रखूं तो जल्दबाजी नहीं करना, जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं करना, तुम अपने घर जाना, अपने अब्बा से और अपने अम्मा से बात कर लेना, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा से, उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा से उनसे बात कर लेना, पूरे इत्मीनान के बाद मुझे जवाब देना, मुझे कोई जल्दी नहीं, लेकिन मैं तुम्हें ऑप्शन देना चाहता हूँ। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने पूछा वो क्या है, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दो आयतें पढ़ करके सुनाई। जब ये आयतें पढ़ करके सुनाई तो आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की आंखों से आंसू जारी और आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आपके लिए अपने अब्बा और अम्मा से मशवरा करूँ, इस बात के लिए मुझे मशवरा करने की जरूरत है, मुझे तो आपकी रिफाकत चाहिए, मुझे आपकी सोहबत चाहिए, मुझे आपके साथ रहना है और इस सिलसिले में मुझे किसी से कोई मशवरा नहीं करना। आज जो लोग आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की शादियों पर एतराज करते हैं उनकी कम उम्री की बिना पर, वो इस वाक़े से थोड़ा सबक लें कि अगर आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की शादी मजबूरी में की गई होती फौरन निकल करके भाग जाती, भागती की नहीं भाग। लेकिन आज लोग ना अलग एंगल से उस वाक्य को पेश करने की कोशिश करते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की शादी अगर से कम उम्री में हुई थी लेकिन मुबालिगा थी, बुलूगत के बाद ही उनकी विदाई हुई है, समझदार थी और इतनी समझदार थी कि आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त तकरीबन 17-18 साल थी, लेकिन वो सहाबियात में सबसे बड़ी आलिमा थी, सबसे बड़ी आलिमा, अज़वाज मुतहरात में सबसे ज्यादा इल्म रखने वाली थी, इतनी ज्यादा फहम और इतने ज्यादा समझ अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको दिया। उन्होंने कहा कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, आपके बारे में अपने अब्बा से मशवरा करूंगी, अम्मा से मशवरा करूंगी, नहीं मैं कहीं नहीं जाऊँ, मुझे आपके पास रहना, उन्होंने मुंतखब कर दिया। लेकिन अब औरतें होती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात हैं, सौकन है, सौकन के दरमियान जो रश्क है, जो हसद और जलन का मामला रहता है वो रहता है। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अभी आप ये इख्तियार दूसरी बीवियों के पास भी पेश करने वाले हैं, लेकिन आप ये मत जिक्र कीजिएगा कि आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने क्या कहा, मैंने क्या कहा है ये मत कहना। इससे अहलेन ने इशारा करना चाहते हैं कि आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ये चाहती थी कि भाई अगर किसी ने दुनिया चूज कर लिया तो चूज कर ले, एक सौकन कम हो जाए, एक दो सौकन कम हो जाए, एक दो टेंशन खत्म हो जाए, ये भी था, तो ये उनके औरत होने की दलील। लेकिन उसके बावजूद उनका मकाम क्या है, मुसल्लम है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस तरह की आयतें नाज़िल करके तमाम बीवियों को इख्तियार दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बीवी के पास गए, लेकिन हर बीवी ने यही पूछा, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने क्या कहा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया जो बात हुई थी वो बता दिया। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को कह दिया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, देखो अगर कोई बीवी मुझसे पूछेगी कि आयशा का क्या जवाब था तो मैं छुपाऊंगा नहीं, क्योंकि मैं अमानतदार हूँ, मैं ख्याल करने वाला हूँ, मैं ये चीज़ नहीं छुपाऊंगा, लिहाजा कोई अगर मेरे साथ रहना चाहती है तो वो रह सकती है और आपके इख्तियार को सुनने के बाद और जानने के बाद मेरे साथ रहना चाहती है उसके बावजूद भी रह सकती। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का जवाब हर बीवी ने पूछा और हर बीवी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन को इख्तियार किया। अब उसके बाद जब उन लोगों ने दुनिया को त्याग करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने का अहद कर लिया, तो यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद नसीहतें अज़वाज मुतहरात को, और ये बड़ी सख्त नसीहतें हैं अज़वाज मुतहरात की, और ये सिर्फ अज़वाज मुतहरात के लिए नसीहतें नहीं, आज हमारी औरतों के लिए भी, हमारी माओं और बहनों के लिए भी नसीहत है। लेकिन एक बात याद रखो, अगर तुमने इस चीज के बाद किसी भी गलत काम की तरफ जाने का इरादा किया, तुम्हें से किसी ने कोई वाज़ह तौर पर गलती की, फाहिशत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, उसकी तफसील में एक खबर ये भी है कि अगर किसी ने जिना का इंतकाब किया, और एक और ये भी है कि किसी भी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान करने की कोशिश की, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको दुगना अजाब दे, और ये दुगना अजाब सिर्फ आखिरत में नहीं दुनिया में भी उसको दुगना अजाब दिया जाए। और क्या नज़ारी का आनंद ही असीरा, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए आसान, यानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला अगर अजाब देने पर आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अजाब देना भी आसान।
उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर उनके अजर की बात जब की तो वो भी डबल किया। अल्लाह ने फरमाया व मै यक़नुत मिनकुन्ना लिल्लाहि व रसूलिही, लेकिन तुम्हें से जो औरत अल्लाह उसके रसूल के ताबे होकर के रहे, उनके मुतीअ और फरमा बरदार होकर के रहे, व तअमल सालिहा और नेक अमल करती रहे, नुक्तिहा अजरहा मरतैन, तो हम उसको अजर भी दुगना देंगे, व अअतना लहा रिज़्क़न करीमा और हमने उसके लिए बेहतरीन रिस्क अपने पास तैयार कर रखा है। इससे पता ये चलता है कि जितने खास लोग होते हैं, खास लोगों के लिए खास अहकाम होते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां खास थी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सजा के सिलसिले में भी डबल सजा की बात की और सवाब के सिलसिले में भी डबल सवाब की बात। मैंने इससे पहले दो चार दिन पहले जिक्र किया था, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर वालों को क्या कहा जब खलीफा बने कि अगर तुम में से किसी शख्स ने कुछ गलत काम किया तो मैं तुम्हें डबल सजा दूंगा, जो बाहर वालों को दूंगा उससे डबल सजा मैं तुम्हें दूंगा, क्योंकि वो खास लोग थे और खास लोग अगर कोई गलत काम करे ना तो उसका इम्पैक्ट बहुत बुरा पड़ता है, बहुत गलत असर उसका जाता है। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको नसीहत कर दी कि तुमने जब अल्लाह और उसके रसूल को मुंतखब कर लिया है तो अब इसी पर तुम्हें डट जाना है, इसी पर जम जाना है, अब इसके बाद कोई गलती नहीं करनी, गलती की है तो डबल सजा अल्लाह सुभान व तआला देगा, और अगर इताअत और फरमाबरदारी की जिंदगी गुजारते रहे तो फिर अल्लाह सुभान व तआला डबल अजर भी देगा। उसके बाद फरमाया ऐसा है नबी लस्तुनक अहद मिन النساء, ऐ नबी की बीवियों तुम आम औरतों की तरह से नहीं हो, यानी अल्लाह सुभान व तआला ने उनकी खुसूसियत की तरफ इशारा किया कि बहुत खास हो तो लस्तुनक अहद मिन النساء, तुम आम औरतों की तरह से नहीं हो कि इस तरह से खर्च का मुतालबा करने लगे। इन तकैतुना, उस वक्त जब तुम तक्वा इख्तियार करो, तुमने तक्वा इख्तियार किया, तुम नबी पर ईमान लाए, तुमने अल्लाह और उसके रसूल को चुना है, मुंतखब किया, तुम आम औरतों की तरह से नहीं, लिहाजा अगर आम औरतों की जैसे नहीं हो तो आम औरतों जैसा बिहेव भी नहीं कर सकते, उनके जैसे मामलात भी नहीं कर सकते। ये जो मोमिना औरतें हैं, जो हमारी माए और बहने की ईमान वालियां हैं, वो भी कोई आम औरतों की तरह से नहीं, वो भी बहुत खास है, क्योंकि उन्होंने भी तकवे को तरजीह दी, उन्होंने भी अमल सालेह करने का इरादा किया, लिहाजा उनको भी चाहिए कि वो अपने आप को आम औरतों से अलग रखें, आम औरतों के जो शोहरों से मुतालबे होते हैं उससे अलग रखें, आम औरतों की जो ख्वाहिशात बेजा ख्वाहिशात होती है उससे अलग रखें। तुम ईमान वाली औरतें, तुम्हारे पास ईमान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत बड़ी नेमत दी, लिहाजा ये जो हुक्म है अज़वाजे मुतहरात को भी और आम ईमान वाली औरतों को भी है कि तुम आम औरतें नहीं हो क्योंकि तुमने तक्वा इख्तियार किया, लिहाजा तुम्हें बहुत संभल करके रहना है, बहुत फूक फूक करके कदम रखना है। कैसे? फला तख्दअना बिलकौल, किसी से बात करना तो लचकदार आवाज में बात नहीं करना, अज़वाजे मुतहरात को भी हुक्म है और आम मोमिना औरतों को भी हुक्म है। फयतमअ अल्लज़ी फी क़ल्बिही मरद, क्योंकि अगर तुम लचकदार आवाज में गुफ्तगू करोगी तो जिसके दिल में बीमारी है, शहवत की बीमारी है, वो तुम्हारे सिलसिले में ख्वाहिश करने लगेगा। वक़ुल क़ौलन मअरूफा, और जब भी बात करो अच्छी बात करना, उल्टी सीधी बात नहीं करना। दो चीजों का हुक्म दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन, एक तो अगर अजनबी से बात करने की नौबत आए तो अजनबी से जब बात करना है तो तुम्हें लचकदार आवाज में बात नहीं करना, टाइट होकर के बात करना, ताकि वो कहीं से आपके करीब आने का सोच भी ना सके, कहीं से ये ना सोचे कि आपको इशारा मिल गया, आपकी तरफ से उसको इशारा मिल रहा है, उसकी ख्वाहिश ना भड़कने पर। वकुल्ला कौलन मअरूफा, दूसरा हुक्म ये दिया गया कि बात भी जो कर रही ना कि ऐसे उल्टी सीधी बातें नहीं करने लगना है कि आप गालियां देने लगो या बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करो, अल्फाज आपके अच्छे होने चाहिए अजनबी से भी कलाम करते हुए, तो मारूफ बात आपकी होनी चाहिए और लचकदार आवाज में नहीं होनी चाहिए। वक़्त नफी बुयूती कुन्ना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अपने घरों में तुम करार पकड़ो, तुम अपने घरों में ही रहा करो, घरों से बाहर मत निकला करो, इल्ला एक ही जरूरत हो। ये आम हुक्म है कि औरतों को घरों के अंदर ही रहना है, जरूरत के मौके पर बाहर निकलना। अब यहाँ पर जो आम हुक्म है कि औरतों को घरों के अंदर रहना है, उस पर सहाबियत ने कैसे अमल किया, सहाबियत ने इस तरह से अमल किया कि उन्होंने बगैर जरूरत के अपने हुजरे से बाहर कदम भी नहीं रखा, हत्ता कि बाज़ अज़वाजे मुतहरात के बारे में ये बात भी आई कि इस आयत के नाज़िल होने के बाद उन्होंने ऐसा अपने घर को लाज़िम पकड़ा कि उनके घर से उनका जनाजा ही निकला, वो कभी भी बाहर नहीं गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हज कर लिया था उस हज को काफी समझा, हज और उमरे के लिए भी नहीं गए, यानी नफल नफल हज और नफल उमरे के लिए भी बाहर नहीं, इस तरह से उन्होंने उस पर अमल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ सहाबी आए, उन्होंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द जो है उनको नेकी कमाने के बहुत सारे ऑप्शन हैं, उनके पास जिहाद है, उनके पास दावत है, उनके पास नमाज है, उनके पास ज़कात है, बहुत सारी चीजें, और वो इस तरह से हमसे बहुत आगे बढ़ जाए, आप हमें भी कुछ चीज़ ऐसी बताइए कि हम मर्दों के बिल मुकाबिल पहुंच जाए किस उस चीज पर अमल करके।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपने घरों में रहो, अगर तुम अपने घरों में अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हुक्म की पाबंदी करते हुए रहो तो तुम मर्दों के बिलमुकाबिल पहुंच जाओगे उन मर्दों के जो जिहाद करने वाले मर्द हैं। अल्लाह, कितनी बड़ी बात कि औरतें घर में रह करके उस मकाम को पा सकती हैं जो मर्द बाहर रह करके अपने अपना खून बहा करके जो मकाम हासिल कर रहा है वो एक औरत घर के अंदर रह करके पा सकती है। ख्वाहिश करने लगे इस तरह से बाहर मत निकलो, खुशबू लगा करके बाहर ना निकलो, जैसा कि इससे पहले उसकी तफसील आई वो अकीमुस्सलाह और नमाजों की पाबंदी करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया घर में रहते हुए नमाजों की पाबंदी करो, व आतीन ज़कात, ज़कात भी अदा करो। यहाँ पर देखो औरतों को ज़कात देने का हुक्म दिया जा रहा है, औरतों को ज़कात देने का हुक्म दिया जा रहा है। औरत कहाँ से ज़कात देगी? अब सारी औरतें तो खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा जैसे नहीं होती बिजनेस करने वाले, तो यहाँ पर औरतों को जो ज़कात देने का हुक्म दिया जा रहा है जाहिर सी बात है कि वो ज़ेवरात की ज़कात का हुक्म दिया जा रहा है। फितना हमारे यहाँ फैल गया है कि ज़ेवरात में ज़कात नहीं, ज़ेवरात में ज़कात नहीं, इस ज़माने से हमारे यहाँ लोग ज़ेवरात में ज़कात निकालते हुए चले हैं। लिहाजा उसके अलावा गैर जरूरी लोगों की बातों में नहीं आना चाहिए। ख़वातीन को चाहिए कि अपने ज़ेवरात की ज़कात निकाले, 7.5 तोला सोना अगर पहुंच गया उससे ज्यादा है तो अपने ज़ेवरात की ज़कात निकाले। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ पर ज़कात देने का हुक्म दिया हुआ आती नज़का, उसके बाद फरमाया वह अतीन अल्लाह व रसूलहु और अल्लाह उसके रसूल की ताअत करो, जो भी हुक्म दे फौरन मानो, उनके हुक्म के आगे मत आओ। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलिल बैत, ऐ अहले बैत अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें पाक साफ करना चाहता है, तुमसे गंदगी को दूर करना चाहता है, और युतहिरकुम तत्हीरा तुम्हें बिल्कुल पाकीजा बनाना चाहता है। यहाँ पर अल्लाह सुभान व तआला ने अज़वाजे मुतहरात की बात की और अहले बैत का, इससे ये पता चलता है कि अहले बैत में अज़वाजे मुतहरात सबसे पहले दाखिल, कुरान करीम की तरतीब के अतबार से अज़वाजे मुतहरात सबसे पहले अहले बैत में दाखिल, लेकिन हमारे यहाँ के रवाफिज अज़वाजे मुतहरात को ही अहले बैत से निकाल देते हैं। और अहले बैत की जब बात की जाती है तो बोलते हैं बस वही हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु और हसन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और उनके औलाद, भाई वो भी दाखिल हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बनू हाशिम के लोग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो करीबी वो भी अहले बैत में शामिल है, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद भी अहले बैत में शामिल है, लेकिन अज़वाजे मुतहरात भी अहले बैत में शामिल है। जब इंसान बोलता है ना कि घर वाले, तो घर वालों से क्या क्या मुराद लेता है वो? आजकल के दौर में तो घर वाले बोल करके ज्यादा बीवियों को ही मुराद लिया जाता है, हमारे घर वाले ऐसा बोल रहे। कौन कौन है घर वाले? बीवियां, वो चाचा भतीजे सब बाद में आ गए। तो अल्लाह सुभान व तआला ने अज़वाजे मुतहरात को अहले बैत में शामिल किया कुरान करीम, लेकिन हमारे यहाँ सबसे पहले अज़वाजे मुतहरात को खारिज कर दिया है। ये इस बात को बताता है कि लोगों को बुख्स है, अदावत है अज़वाजे मुतहरात से, और सबसे नहीं खास तौर पर हजरत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा से और हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा से, क्योंकि दोनों दो खलीफा राशिद की बेटी आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा और हफ्सा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा, और ये दोनों पहले खलीफा बने, अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा बाद में खलीफा बने, इसी अदावत और इसी दुश्मनी की वजह से अज़वाजे मुतहरात को अहले बैत में शामिल नहीं करते। लेकिन वो कितना भी करे अज़वाजे मुतहरात को अल्लाह ने मकाम दे दिया तो दे दिया, आपके बोलने से उनका मकाम कम नहीं हो जाए। वذكر ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ऐ अज़वाजे मुतहरात तुम्हारे घरों में अल्लाह की जो आयतें और हदीसें जो पढ़ी जाती हैं उनका जिक्र किया करो, उनको याद किया करो, उन पर अमल किया करो। इन अल्लाह कान लतीफ खबीर, अल्लाह रब्बुल आलमीन बारीक बीन है और सारी चीजों से बाखबर है। तो आप देखें किस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़वाजे मुतहरात को खास नसीहतें दी। इसमें जो एक अहम नसीहत है ऊपर जो है कि आप लचकदार आवाज में बात मत करो। अज़वाजे मुतहरात अगर बात करती तो किससे करती? सहाबे किराम से बात करती, सहाबे किराम पाकीज़ा दिल वाले लोग, अज़वाजे मुतहरात पाकीज़ा दिल वाली अज़वाज ख़वातीन और औरतें, इन लोगों के दरमियान यानी लचकदार आवाज में गुफ्तगू करने के बावजूद भी शहवत पैदा हो, गलत चीजें हो, हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस चीज का उन्हें हुक्म दिया। तो इससे ये अंदाजा लगाना चाहिए कि जब ये हुक्म सबसे पाकीजा खवातीन और सबसे पाकीजा मर्दों को दिया गया तो आज इस हुक्म की हमें सबसे ज्यादा जरूरत है। आज हमारी खवातीन ये बोलती हैं कि हमारी नीयत साफ है, हमारा मर्द ये बोल रहा है कि हमारी नीयत साफ है। आपकी नीयत कितनी साफ है वो खुद आप भी जानते हैं, कितनी नीयत साफ है वो खुद आप भी जानते हैं, वो झूठ बोलने की जरूरत नहीं और अल्लाह रब्बुल आलमीन को धोखा देने की जरूरत नहीं। शहवत का पैदा होना ये हर एक के यहाँ पता ही है,
लिहाजा वो सारे रास्ते बंद करने चाहिए जो शहवत से आगे बढ़ करके हराम शहवत की तरफ चले जाए, जिना की तरफ चले जाए, नस्लों की तबाही और नस्लों की बर्बादी की तरफ चले जाए, वो सारे रास्ते बंद कर देने चाहिए। अल्लाह सुभान व तआला से दुआ है कि रहमान अरबी तो हम सब की इस्लाह फरमा, हमारी भी इस्लाह फरमा, खवातीन की भी इस्लाह फरमा, हमारी नौजवान नस्ल की भी हिफाजत फरमा। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।